यार आज हम गए थे हल्दीराम, यहाँ का मोस्ट सेलिंग आइटम ट्राई करने, विच इज राज कचौरी। लोगों का बहुत फेवरेट होता है और भर भर के ऑर्डर करते हैं। फिर मैंने अपना फेवरेट आइटम ट्राई किया, विच इज राजमा चावल ऑब्वियसली। और मैंने इसे ट्राई करा विद पापड़ एंड प्याज, और भाई क्या फ्लेवर्स थे, मतलब ऑसम फ्लेवर्स थे और मजा आ गया। मम्मी के हाथ का स्वाद याद आ गया सीरियसली। फिर मैंने यहाँ ट्राई करा जो हम ट्राई करने गए थे, विच इज राज कचौड़ी ऑब्वियसली। फिर मैंने उसको अच्छे से डिसमेंटल किया, उसकी सारे फ्लेवर्स को मिक्स किया और फिर खाया। भाई ब्लास्ट हो गया, मुंह में मजा आ गया सीरियसली। और अब ये दोनों मेरे फेवरेट हैं।